नमस्कार दोस्तों, आज हम फिर आपके बीच में लेकर आए हैं MR सॉलिड स्टेट एम्पलीफायर विद कैसेट प्लेयर MCR 125। दोस्तों, इस एम्पलीफायर में आज मैं आपको ऐसे समस्या बताऊंगा कि हो सके आप कभी रिपेयरिंग न किए होंगे, क्योंकि ऐसा वीडियो आपको यूट्यूब पे नहीं मिलने वाला है। ऐसा मैं आपके वीडियो को दिखाने जा रहा हूँ। दोस्तों इस समस्या में क्या है कि मैं जैसे इसको ऑन करता हूँ तो इसमें ऑन तो हो तो जाती है, लेकिन इसमें सनसनाहट की आवाज़ आ रही है। तो इसको हम चलते हैं, एक बार इसको ऑन कर लेते हैं। बिना मेमोरी के, बिना एफएम के इसमें सनसनाहट की आवाज़ आएगी। जैसे लगता है कि इसमें एफएम चालू हो गया है, जो कि इसमें कोई लाइट नहीं आएगा। देखिए, इसमें कोई लाइट नहीं आ रहा है। अब देखिए इसमें, ये देखिए, इतना इसमें आवाज़ तेज लग रहा है, जैसे लग रहा है एफएम चालू हो गया। जैसे इसको आप चालू करते होंगे, इसको मोड़ को दाबते होंगे तो एफएम चालू हो जाता है, सनसनाहट की आवाज़ आने लगती है। ठीक उसी प्रकार से इसकी आवाज़ सनसनाहट की आ रही है। तो देख लीजिए खुद आप। तो दोस्तों, जब ये मेरे पास जब बनने के लिए आया था तो ग्राहक बता रहा था कि कभी कभी ये ऐसा समस्या आ रहा है कि जैसे लगता है कि बादल गरजता है कभी कभी, और कभी कभी शांत हो जाता है, ये सनसनाहट की आवाज़ आती है। ऐसे समस्या आता था। तो लेकिन इस समय जैसे बादल गरजता है, इस समय तो नहीं बादल गरज रहा है, इस समय सिर्फ सनसनाहट की आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों, बादल गरजे या सनसनाहट की समस्या आए तो मैं आपको बता देता हूँ, कहीं ना कहीं आपके बीटी बोर्ड में दिक्कत है। बीटी बोर्ड में समस्या कहीं ना कहीं ये दिक्कत है, कहीं ना कहीं ये पार्ट्स पुर्जे की समस्या है। तो आपको मैं एक बार इसके बीटी बोर्ड को दिखा देता हूँ कि बीटी बोर्ड इसमें जो भी इसमें है, इस समय देखने में बिल्कुल अच्छा लग रहा है। इसमें कोई हमें ऐसा नहीं लग रहा है इसमें कोई पार्ट्स पुर्जा खराब है। आप इसके बीटी बोर्ड को खुद देख लीजिए कि इसमें जो भी इसमें सामान लगा है, तो इसे देखने में सब कुछ अच्छा लग रहा है। चेक करने में देखते हैं कि चेक करने में क्या सामने आ रहा है समस्या। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इसमें इस एम्पलीफायर को हम ऑन दशा में हम चेक करेंगे कि इसमें बेसिंग वोल्टेज कितना निकाल रहा है। बेसिंग वोल्टेज हम पहले चेक कर लेंगे, तभी हम जान पाएंगे कि बेसिंग वोल्टेज से जानकारी हमें हो पाएगी। तो इसमें क्या किया हूँ, इसको देखिए 20 पे सेट कर दिया हूँ, और इस काले पोल को मैं लगा दूंगा इसके ग्राउंड में। तो बॉडी के कहीं ग्राउंड में इसको हम लगा सकते हैं, तो इसको हम लगा दिए। तो आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए, इस बॉडी के ग्राउंड में लगा दिया हूँ, इसके अंदर पिन को अंदर कर दिया हूँ। अब मैं इसमें वोल्टेज को चेक कर लेता हूँ, बीटी बोर्ड में क्या सप्लाई इसको सही मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे 11.18 वोल्टेज मिल रहा है। देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे 11.18 मिल रहा है। आगे इसको हम चेक करते हैं तो आगे भी यहाँ पे वोल्टेज मिल रहा है। तो यहाँ देखिए, ये यहाँ पे इतना मिल रहा है 11, ठीक। यहाँ देखिए, यहाँ 10 वोल्टेज। तो क्योंकि यहाँ पे रेजिस्टेंस होकर के कुछ वोल्टेज कम कर देता है, तो यहाँ पे ठीक है वोल्टेज। यहाँ पे 10 वोल्टेज ठीक है। आगे भी देखते हैं, यहाँ पे ठीक है। और इसके हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बेस, जो यहाँ पे देखिए जहाँ 548 नंबर का ट्रांजिस्टर लगाया जाता है, तो यहाँ पे 18-15 लगाया गया है। 18-15 आप चला सकते हैं, यदि आपके पास नहीं होता है फिर भी आप चला सकते हैं। देखिए ये लगाया गया है। आपको मैं दिखा देता हूँ कि इसके देखिए जो मुंह है किधर है। अब ये देखिए, ये कलेक्टर है, इसका ये बेस है, और ये एमीटर है 18-15 का। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें जो प्रीसेट जो लगाया गया है, प्रीसेट के हम यहाँ पे हम वोल्टेज को एक बार चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे वोल्टेज 11 वोल्टेज मिल रहा है, ठीक। और यहाँ पे चेक कर लेते हैं, यहाँ पे 1.5253 ऐसे मिल रहा है। तो 1.5 वोल्टेज के आसपास मिल रहा है। तो ये यहाँ पे हम देख लेते हैं, यहाँ पे तो इसके वोल्टेज ठीक ठाक है, क्योंकि वोल्टेज हमें खास अच्छा मिल रहा है। अब देखते हैं आगे, हम चेक कर लेते हैं आगे इसके दूसरे नंबर ट्रांजिस्टर पे, तो यहाँ पे क्या मिल रहा है। तो यहाँ पे दूसरे नंबर ट्रांजिस्टर मिल रहा है, हमको देखने को मिल रहा है 8.58 मिल रहा है इसके कलेक्टर पे। तो यहाँ भी 18-15 लगाया गया है 548 नंबर के जगह पर। और इसके हम बेस पर देख लेते हैं, तो यहाँ पे 1.56 आ रहा है। यदि इसके हम एमीटर पे चेक कर लेते हैं तो 0.95, तो यहाँ भी वोल्टेज सही मिल रहा है। इसके हम आगे देख लेते हैं, इसके तो 4.86 आ रहा है इसके कलेक्टर पे।
तो और यहाँ भी वोल्टेज सही मिल रहा है। इसके हम बेस पे वोल्टेज चेक कर लेते हैं तो ये 1.59 मिल रहा है। और यहाँ इसके हम मीटर चेक करते हैं तो इसके 0.95 मिल रहा है। तो यहाँ पे 548 नंबर ट्रांजिस्टर लगाया गया है, यहाँ पे देख लीजिए। और यहाँ आगे हम इसको चेक कर लेते हैं तो आगे यहाँ पे देखते हैं तो 6.71 आ रहा है, लगभग 7 वोल्टेज करीब में जा रहा है। और यहाँ पे इसकी हम बेस पे वोल्टेज चेक कर ले रहे हैं तो बेस पे वोल्टेज हमको 2 वोल्टेज मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे बेसिक वोल्टेज थोड़ा ज़्यादा मिल रहा है। और यहाँ पे देख लेते हैं यहाँ पे इसके मीटर पे कितना मिल रहा है। इसके मीटर पे 1.45 मिल रहा है। यहाँ पे देख लीजिए 1.45 इसके मीटर पे मिल रहा है। यदि हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं तो 1.45 मिल रहा है। यदि हम यहाँ पे चेक करते हैं 0.95 मिल रहा है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो वोल्टेज हमने चेक किया है, वोल्टेज का अंतर यहाँ मिल रहा है, जो कि यहाँ वोल्टेज 1.45 मिल रहा है। और हमने वहाँ पे चेक किया पहले वाले पे तो वहाँ पे कम वोल्टेज मिल रहा है। ऐसा नहीं कि ये वोल्टेज की ड्रॉप की समस्या है, ऐसा समस्या नहीं है, ये वोल्टेज इतना ही मिलेगा इस पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ वोल्टेज हम चेक कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए 0.95 आ रहा है। तो ये वोल्टेज सही यहाँ पे है दोस्तों, लेकिन यहाँ पे वोल्टेज सही है, वोल्टेज दोनों का सही है, वोल्टेज में से कोई गड़बड़ी नहीं है। लेकिन समस्या कहाँ से है तो इसको हम यही ढूंढना है। समस्या को सही करने के लिए क्या करेंगे, इसको हम एक बार हम चेक कर लेते हैं। इसको हम क्या करेंगे, एम्पलीफायर को हम ऑफ कर देते हैं, लाइन कटिंग कर देते हैं, वोल्टेज डीसी वोल्टेज लाइन कट गया। और इसको हम देखिए जो ये डायोड रेंज पर है इसको हम डायोड पर कर लेते हैं। ठीक, इसको हमने पुश कर दिया, डायोड पर हो चुका है। तो दोस्तों हम चलते हैं, इसको चेक कर लेते हैं इस ट्रांजिस्टर को, जो कि 548 नंबर ट्रांजिस्टर है। और इस मीटर से हम इसको चेक करेंगे। तो यहाँ पे क्या करेंगे, और हम करीब कर ले रहे हैं ताकि आपको सही से क्लियरिटी दिखाई दे। ये देखिए इसमें जो ट्रांजिस्टर का जो टांग है ये वाला, ये इसका बेस का है और ये वाला जो है इसका एमीटर का है। ठीक, तो इसको हम ऐसे चेक करेंगे इसको। तो यहाँ पे देखिए 1.8 बता रहा है और इसको हम इधर से चेक करते हैं तो जैसे 1.9 बता रहा है, ऐसे बता रहा है। यदि हम इस पोल को यहाँ चेंज कर देता हूँ, यहाँ लाल लगा देता हूँ, तो अब देखते हैं कि यहाँ क्या बता रहा है। तो यहाँ पे 0.673 और यहाँ पे इसको हम चेक करते हैं तो यहाँ पे देखते हैं क्या बता रहा है। तो यहाँ पे तो 0.669 बता रहा है। दोस्तों ये ट्रांजिस्टर लग रहा सही है। यदि इसको हम चेक कर लेते हैं तो ऐसे बता रहा है। तो चलिए इसको एक बार चेक कर लेते हैं तो ये क्या बता रहा है। तो यहाँ पे 0.668 और इधर से चेक कर लेते हैं तो 0.672 आ रहा है। तो यहाँ पे हमने चेक कर लिया है, या इसको घुमा के यहाँ से चेक कर लेते हैं तो ऐसे देखते हैं 672 ऐसे ये नहीं बता रहा है। देखिए अभी इसको हम ऐसे चेक कर लेते हैं, देखते हैं क्या बता रहा है। ऐसे ये बिल्कुल नहीं बता रहा है, ये बिल्कुल नहीं बता रहा है। अब देखते हैं कि ये बिल्कुल नहीं बता रहा है। तो यार ये तो बता रहा था, इसको अभी चेक किया था तो देखिए कुछ न कुछ ये बता रहा था, कुछ न कुछ ये इसमें शो कर रहा था, रीडिंग इसमें आ रही थी। देखते देखिए 1.895। तो इसको हम एक बार निकाल कर चेक कर लेते हैं। इसके बाद में हम देख लेते हैं कि क्या ये ख़राब तो नहीं है, क्योंकि इसमें रीडिंग जो बता रहा है थोड़ा गलत हमें लग रहा है। इसकी रीडिंग ऐसे जानकारी नहीं हो पाएगी। तो इसको हम इस ट्रांजिस्टर को बाहर कर ले रहे हैं। इसके बाद हम चेक कर लेते हैं कि कैसा इसका काम है। तो इसको बाहर करने के बाद में ही जानकारी हो पाएगी सही से। तो यहाँ तो साफ हो गया है, इसका ट्रांजिस्टर मैंने निकाल लिया देखिए। और इसको हम एक बार चेक कर लेते हैं, इसको हम प्लेट से बाहर करने के बाद में। तो यहाँ पे 548 नंबर ट्रांजिस्टर है ये, और इसको हम चेक कर लेते हैं बिल्कुल प्लेट से बाहर करके कि ये क्या बता रहा है। तो यहाँ 0.672 और यहाँ भी 0.669। तो चलिए इसको पुल को मैं घुमा ले रहा हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पे पोल को हमने घुमा लिया है। तो पोल को घुमाने के बाद हमें ये लग रहा है कि ये ट्रांजिस्टर सही तो लग रहा है, क्योंकि इसमें अब कोई रीडिंग नहीं आ रही है। इसमें कोई रीडिंग नहीं आ रही है, पहले रीडिंग आ रहा था, अब इसमें कोई रीडिंग नहीं है, क्योंकि ऐसे लग रहा था कि एक ओर से ये शॉर्टिंग कर रहा है। तो ये तो ट्रांजिस्टर सही निकला, क्योंकि अभी इसको मैंने चेक किया तो इसमें कोई शॉर्टिंग नहीं निकला। देखिए ये बिल्कुल ये सही काम कर रहा है। एक ओर से बताएगा और एक ओर से नहीं बताएगा। तो एक ओर से देखिए ये बता रहा है, एक ओर से ये बता रहा है 0.673 और यहाँ पे चेक कर रहे हैं तो 0.670 आ रहा है। तो ये बिल्कुल ये ओके है। अब हम क्या करेंगे, इसमें हम चलते हैं, देख लेते हैं, इस ट्रांजिस्टर को हम यहीं पर रख लेते हैं। इसके बाद में हम देख लेते हैं कि और कोई दिक्कत तो नहीं इसमें दिखाई दे रही। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.